Hello guys, welcome back to the channel and today we are going to discuss our next topic in paper 2 Indian Administration में plans and priority basically हम cover कर रहे हैं तो lecture 25 will be based on the constitutional amendment and decentralized planning. अभी तक हम central level planning, state level and district planning के बारे में पढ़ चुके हैं but decentralized planning और फिर जो constitutional amendment हुए हैं खास करके 73rd and 74th constitutional amendment act तो उनके बारे में detail में देखेंगे तो शुरू करते हैं एंड इग्नू का जो कोर्स है वो स्टार्ट हो चुका है चैनल पे जाइए विजिट कीजिए देखिए और रेगुलरली फॉलो ज़रूर कीजिए ठीक है अगर आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लेक्चर सीरीज़ के लिए एंड शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स में ग्रुप्स में राइट शुरू करते हैं आज का लेक्चर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स एंड डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग व्हाट इज़ डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग डिसेंट्रलाइज्ड मतलब समथिंग कुछ ऐसा जो सेंट्रलाइज्ड था मतलब कि पावर किसी एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन या पर्टिकुलर अथॉरिटी के पास थी और अब वो पावर जो है वो उनके लोअर डेलीगेट्स तक पहुंच गई है लोअर लेवल ऑफिशियल्स तक पहुंच गई है सो इट रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ प्लानिंग वेयर सम ऑफ द प्लानिंग फंक्शन एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग आर डेलीगेटेड फ्रॉम सेंटर टू द लोअर लेवल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है कि सेंटर के पास जो डिसीजन मेकिंग पावर थी वो काम वो प्लानिंग का वो काम और वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अब सेंटर से लोअर लेवल पे आ गई है मतलब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पंचायत लेवल पे या म्यूनिसिपैलिटीज़ के लेवल पे वहाँ पर पहुँच गई है प्लानिंग डिसीजन लेने का जो फंक्शन है या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो ओके एंड इसको आप ग्रास रूट लेवल प्लानिंग या फिर फ्रॉम बिलो प्लानिंग भी बोल सकते हैं क्योंकि ये टॉप डाउन अप्रोच नहीं बल्कि डाउन टू टॉप अप्रोच होती है ठीक है सबसे जो नीचे ग्रास रूट लेवल है ग्रास रूट लेवल किसको बोलते हैं जहाँ एक्चुअल में इम्प्लीमेंटेशन होता है किसी काम का दैट इज़ ग्रास रूट लेवल जैसे पंचायत है म्यूनिसिपैलिटीज़ है दे आर कॉल्ड ग्रास रूट ठीक है बिल्कुल लोअर लेवल होता है ये और यहाँ से उनको क्या चाहिए होता है क्योंकि हर एक एरिया की एक अलग डिमांड होती है हर एक रीज़न की एक अलग डिमांड होती है स्पेसिफिक चैलेंजेस होते हैं तो उनको ध्यान में रखते हुए वो प्लानिंग करते हैं और फिर ऊपर तक पहुँचती है सेंटर का काम होता है कि वो जो प्लान्स हैं उन सबको कोऑर्डिनेट करके एक सेंट्रल लेवल पर प्लान बनाया जाए ठीक है So decentralized planning may also be called as grassroots level planning or from below. Planning from the top is known as the centralized planning. बताने की ज़रूरत नहीं है कि जो top down होती है उसको centralized planning बोलते हैं या macro level planning भी बोलते हैं क्यों क्योंकि planning is done for the entire nation as a whole. Entire country पूरी एक unit मान करके planning की जाती है that is why it is called macro level planning. All the planning at the top may be made more precise and coordinated and may take account of the overall requirement of the country but it may not pay equal attention to the needs of all region ab central level pe plan karne ka kya fayda hai ki ek precise aur coordinated plan banta hai puri country ko dhyan mein rakhte hue but kya iska nuksan ye hai ki jo regions ki specific demand hoti hain un pe equal attention pay nahi kar sakta central plan jo hota hai right decentralized planning fixes its target in lower level and it is achieved by real beneficiaries who participate both in formulation and implementation of the plan decentralized planning kya karta hai ki jo lower level pe kya karta hai apne target set karta hai ki aapko poverty elevate karni hai aapko women's ke liye kuch karna hai aapko children's ke liye kuch karna hai to wo lower level pe decide kiye jate hain aur actual mein achieve kiye jate hain by the real beneficiary jo kaam karne wale hain ya jinko fayda milne wala hai theek hai wo participate karte hain for example jaise women's ke liye koi plan banana hai to women actual participate bhi kare wo planning process ke andar so they will participate both in the formulation and implementation of the plan and decentralized planning is sometime linked with the special planning relating to a particular geographical unit क्या होता है कि पर्टिकुलर जैसे ट्राइबल एरिया के लिए बनाना है या फिर कोई हिली या कोई स्पेशल टेरेन वाला एरिया है तो कई बार डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग उस पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल यूनिट के लिए भी बनती है सो दैट इज़ डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग फंडामेंटली अगर आप देखोगे तो प्लानिंग का मतलब होता है टू अचीव समथिंग टू अचीव एन एंड टू अचीव अ टारगेट राइट उसी को जैसे हमारे माइंड में है कि हमें यूपीएससी क्लियर करना है फॉर एग्जाम्पल तो उसके लिए वो एक एंड है ठीक है वी वॉन्ट टू क्लियर द यूपीएससी एग्जाम सो दैट इज़ एन एंड और उसको अचीव करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपने एक प्लानिंग करनी पड़ेगी यू नीड टू प्लान फॉर स्टडी स्टडी आवर्स बुक्स स्ट्रेटजी सब के लिए आपको प्लानिंग करनी पड़ती है दैट मीन्स प्लानिंग इज मीन्स टू अचीव एन एंड एंड जो होता है वो फ्लक्चुएट करता है फ्रॉम टाइम टू टाइम एंड फ्रॉम प्लेस टू प्लेस और फ्रॉम कंट्री टू कंट्री अब बचपन से तो ये ड्रीम नहीं था ना कि मुझे सिविल सर्विस एग्जाम क्लियर करना है पहले तो क्या होता है कि क्लास एग्जाम फिर बोर्ड्स एग्जाम उसके बाद फिर आप कॉलेज ठीक है कॉलेज के बाद ही आता है कि हाँ सिविल सर्विस एग्जाम तो मतलब क्या है टाइम टू टाइम आपका गोल चेंज होता है
ठीक है। और अगर आपने मान लीजिए जिन्होंने सिविल सर्विस क्लियर कर रखा है उनका तो वो एंड नहीं है ना, उनके लिए अलग एंड है। तो फ्रॉम टाइम टू टाइम, फ्रॉम कंट्री टू कंट्री, रीजन टू रीजन, एंड जो वो चेंज होता रहता है। एंड इन इंडिया, इंडिया में अगर आप बात करें तो मेन जो ऑब्जेक्टिव होते हैं प्लानिंग के वो हैं ग्रोथ, सेल्फ रिलायंस एंड सोशल जस्टिस। ग्रोथ मीन्स कि इनकम में बढ़ोतरी हो, जीडीपी ग्रो करे, राइट। सेल्फ रिलायंस मीन्स कि हम यहाँ पर ग्रो कर सकें, हमें बाहर किसी कंट्री पे डिपेंड ना होना पड़े, सेल्फ सफिशिएंट हम बन सकें। एंड सोशल जस्टिस इन द सेंस कि सभी सोसाइटी के हर एक सेक्शन को फ़ायदा मिले, हर एक सेक्शन जो है वो अपलिफ्ट हो। डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग थ्रू द इन्वॉल्वमेंट ऑफ लोकल लेवल पीपल और देयर रिप्रेजेंटेटिव एंड इंस्टीट्यूशन इन द फॉर्मुलेशन ऑफ प्लान फ्रॉम फॉर डेवलपमेंट इज बीइंग एडवोकेटेड इन द इंटरेस्ट ऑफ एफिशिएंट यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज एंड फॉर इंश्योरिंग मोर इक्विटेबल शेयरिंग ऑफ बेनिफिट फ्रॉम द डेवलपमेंट। अब आप समझिए, डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग में क्या होता है, लोकल लेवल इन्वॉल्वमेंट होती है, लोकल लोग जो होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। इधर दे विल पार्टिसिपेट डायरेक्टली और थ्रू देयर रिप्रेजेंटेटिव, राइट। और उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं या इंस्टीट्यूशंस होते हैं, दे विल फॉर्मुलेट द प्लान फॉर डेवलपमेंट, फाइन। एंड हाउ विल दे फॉर्मुलेट द प्लान, अकॉर्डिंग टू द रिसोर्सेज, अकॉर्डिंग टू द अवेलेबल रिसोर्सेज। किसी डिस्ट्रिक्ट में कितना रिसोर्सेज है, उनको कितना फंड मिलने वाला है, कितना फंड उनके पास है, उसी को ध्यान में रख करके प्लान बनाया जाता है, ताकि डेवलपमेंट का जो बेनिफिट है वो और भी अच्छे तरीके से सबको मिल सके, फाइन। व्हाट इज द डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग इन इंडिया, आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करो तो जो बिलो द स्टेट लेवल, स्टेट लेवल के नीचे जो रिलेशनशिप है बिटवीन द वेरियस टीयर्स हैव नॉट बीन क्लियरली डिफाइंड। जैसे पंचायत, ब्लॉक लेवल, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल, इनके बीच में कैसे रिलेशन होगा, ये बहुत क्लियरली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन नहीं किया गया है। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में तो बिल्कुल भी नहीं किया गया है, ठीक है। देयरफॉर माइक्रो लेवल जो प्लानिंग है रिमेंस रेदर वेग अनलेस द एक्चुअल ऑपरेशनल लेवल ऑफ प्लानिंग इज डिफाइंड क्लियरली। आप किसी चीज़ को तब तक प्रॉपरली इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते जब तक आपके पास क्लियरली डिफाइंड एक आउटलाइन ना हो, क्लियरली डिफाइंड लॉज ना हो, कानून ना हो, एक्ट ना हो, तब तक आप नहीं सोच सकते उस चीज़ के बारे में। सो नो डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग कैन टेक प्लेस विदाउट द एक्यूरेट डिवोल्यूशन ऑफ पॉलिटिकल एंड फाइनेंशियल पावर टू द लोकल बॉडीज। यू नीड टू हैव डिवोल्यूशन ऑफ पॉलिटिकल एंड फाइनेंशियल पावर, पॉलिटिकल इन द सेंस कि उनको डिसीजन लेने की पावर हो, और फाइनेंशियल इसलिए ताकि जो डिसीजन लिए गए हैं उनको प्रॉपरली इंप्लीमेंट करने की उनके पास पावर हो। एंड इंडिया इज रीचिंग अ स्टेज इन द डेवलपमेंट, इस लाइन को समझिए कि भारत एक ऐसे डेवलपमेंट स्टेज पर पहुँच चुका है दैट इट हैज़ बिकम नेसेसरी टू नॉट ओनली फॉर बेटर प्लानिंग ऑफ वेरियस बेनिफिशियरी ओरिएंटेड प्रोग्राम, ठीक है, बट फॉर मोर इम्पॉर्टेंटली फॉर मिनिमाइजिंग लीकेज इन देयर इम्प्लीमेंटेशन शो दैट बेनिफिट ऑफ दिस प्रोग्राम रीच द पुअर। अब जो डेवलपमेंट प्रोग्राम्स है वो किसके लिए बनाए जाते हैं, पुअर के लिए, ठीक है। बट ज़रूरी नहीं है कि अभी क्या होता है कि जो प्लानिंग बन रही है, जो एक्चुअल में पॉलिसीज बन रही है, दे आर वेरी गुड पॉलिसीज, ठीक है, बहुत अच्छी पॉलिसीज है, बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है उनकी, लीकेज की, करप्शन की। इतने सारे लेवल से उनको गुजरना पड़ता है। अब जो सेंटर ने कोई प्लान बनाया, सेंटर से फिर स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट से फिर बहुत सारी स्टेजेस से उसको पास होके आना पड़ता है, तो जो एक्चुअल बेनिफिशियरी तक आते आते क्या होता है, एक्चुअल उनको कुछ मिल ही नहीं पाता है, ठीक है। पुअर तक या बिल्कुल जो बेनिफिशियरी वहाँ तक आते आते जितना उनको मिलना चाहिए उतनी चीज़ें उनको मिल नहीं पाती, उतना बेनिफिट उनको नहीं मिल पाता है, राइट। इसीलिए डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग इंडिया में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सिर्फ बेटर प्लानिंग के लिए नहीं, बट टू मिनिमाइज द लीकेज इन देयर इम्प्लीमेंटेशन। सिर्फ बनाने भर में नहीं, सिर्फ सॉरी प्लान को फॉर्मुलेट करने में नहीं, बल्कि प्लान को इम्प्लीमेंट करने में ज़रूरी है कि डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए, क्योंकि जो लोग डिसीजन ले रहे हैं वही इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं। बट एक्चुअल में क्या हो रहा है, सेंट्रल लेवल पे डिसीजन कोई और ले रहा है और इम्प्लीमेंट लोअर लेवल पे कोई और कर रहा है, तो इसलिए क्या होता है, लीकेज होता है, राइट। सो टू मिनिमाइज द लीकेज इन देयर इम्प्लीमेंटेशन, ताकि हर एक इंसान तक बेनिफिट पहुँच सके। अब इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करती है, 73rd एंड 74th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेकर के आती है। 73rd एक्ट क्या होता है, 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1992, इट एडेड अ न्यू पार्ट, पार्ट नंबर 9 टू द कॉन्स्टिट्यूशन टाइटल्ड द पंचायत। एक नया पार्ट ऐड करते हैं, पार्ट 9 कॉन्स्टिट्यूशन में, और इसके जो टोटल प्रोविजन हैं दे आर फ्रॉम आर्टिकल 243 to 243O, एंड एक नया शेड्यूल ऐड करते हैं, 11th शेड्यूल कवरिंग 29 सब्जेक्ट विद इन द फंक्शन ऑफ पंचायत। मतलब पंचायत के जो काम थे, उससे पहले भी पंचायत होती थी, बट उनको कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन नहीं था पंचायत के रिगार्डिंग, इसीलिए 1992 में उनको
एक कॉन्स्टिट्यूशनल बैक देने की कोशिश की गई और एक नया अमेंडमेंट एक्ट लाया गया, उसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूशन में नया पार्ट ऐड किया गया और नया शेड्यूल ऐड किया गया। नए शेड्यूल में बताया गया कि देर आर टोटल 29 सब्जेक्ट जिनके ऊपर पंचायत जो है वो कानून बना सकती है। इसकी वजह से दिस अमेंडमेंट इम्प्लीमेंट द आर्टिकल नंबर 40 ऑफ द DPSP, गांधीन फिलोसफी पे बेस्ड है आर्टिकल नंबर 40। क्या कहता है? दैट स्टेट शैल टेक स्टेप टू ऑर्गेनाइज विलेज पंचायत एंड एंड्योर देम विद सच पावर एंड अथॉरिटी एज मे बी नेसेसरी टू इनेबल देम टू फंक्शन एज यूनिट ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट। कि स्टेट को, विलेज पंचायत को पावर देनी चाहिए और ऐसी पावर जिससे वो सेल्फ गवर्नमेंट यूनिट की तरह काम कर सके। 74th अमेंडमेंट एक्ट क्या कहता है? इट एडेड अ न्यू पार्ट, पार्ट नंबर 9A, जो म्यूनिसिपैलिटीज डील करता है, फ्रॉम आर्टिकल 243P टू 243ZG। एंड इसमें क्या करता है, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया है म्यूनिसिपैलिटीज़ को। ठीक है, डिटेल में हम नहीं जाएंगे क्या क्या प्रोविजन है, बट अगर आप इंटरेस्टेड है तो गूगल कर लीजिए 73rd एंड 74th अमेंडमेंट एक्ट के। और ये जो अमेंडमेंट एक्ट लाए गए, दीज आर हेल्ड एज अ रिवोल्यूशनरी स्टेप एंड वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल इनोवेशन इन इंडिपेंडेंट इंडिया। And these amendments have provided for a system of local self-government wherein the people take upon themselves the responsibility of planning, provision of community and welfare service, etc. एक local self-government का यहाँ पर एक system setup करने की कोशिश की गई और लोगों पर responsibilities डाली गई development की। ठीक है, planning की, provision of community and welfare service, ये सारा जो काम है वो लोगों के ऊपर उनको सौंपा गया, उनको responsibilities दी गई। This provision has been implemented in the right manner in many states. Still, there is a huge disparity in violation. आपको भी पता होगा कि 25 ईयर हो चुके हैं, ठीक है, अराउंड 25 ईयर हो चुके हैं, बट स्टिल उतना इफेक्टिवली लोकल बॉडीज काम कर नहीं पाई जितना इफेक्टिवली सोचा गया था, जितना एक्सपेक्टेड था उतना काम वो, उतना एफिशिएंटली वो काम नहीं कर पाई। देर इज स्टिल टॉप डाउन अप्रोच इन प्लानिंग, अभी भी वही कि वो जस्ट एक फॉलो करते हैं अपने जो हाइयर लेवल गवर्नमेंट होती है उन्हीं को। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट देर आर मेनी सब्जेक्ट बिटवीन द रूरल एंड अर्बन बॉडीज द स्टेट रिगार्डिंग ज्यूरिसडिक्शन दैट आर कंकरेंट एंड ओवरलैपिंग। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जो सब्जेक्ट म्यूनिसिपैलिटीज और पंचायत को दिए गए हैं वो ओवरलैप करते हैं विद द हाइयर लेवल गवर्नमेंट, या तो वो कंकरेंट लिस्ट में आता है या फिर वो ओवरलैप करते हैं। फाइनेंस प्रोवाइडेड बाई द सेंटर एंड स्टेट टू दीज बॉडीज टोटल कॉन्ट्राडिक्शन ऑफ फाइनेंशियल ऑटोनॉमी ग्रांटेड टू देम। अब भाई अगर फाइनेंस अगर सेंटर और स्टेट की तरफ से आ रहा है तो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी कहाँ से हो गई, राइट? दे हैव टू डिपेंड ऑन द सेंटर और स्टेट फॉर द ग्रांट, राइट? ट्रेनिंग एंड स्किल अपलिफ्टमेंट ऑफ लोकल बॉडीज रिप्रेजेंटेटिव शुड बी अंडरटेकन बाई द सेंटर एंड स्टेट सो दैट दे गेन द रिक्विजिट एक्सपर्टीज इन इफेक्टिवली इंप्लीमेंटिंग प्लान्स। जो लोकल बॉडीज रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनको उतना एक्सपर्टीज होता ही नहीं है कि वो डेवलपमेंट प्लान्स कर सकें या डेवलपमेंट प्लानिंग कर सकें, राइट? तो उनको ट्रेनिंग दिया जाना चाहिए, स्किल अपलिफ्टमेंट होनी चाहिए बाय द सेंटर एंड स्टेट, एंड देयरफॉर ऑल दीज इश्यूज शुड बी टेकन केयर ऑफ इन ऑर्डर टू मेक देम ट्रूली लोकल गवर्नमेंट डेमोक्रेटिक एंड डिसेंट्रलाइज्ड। अगर आप चाहते हो कि लोकल गवर्नमेंट या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट डेमोक्रेटिक और डिसेंट्रलाइज्ड बने तो आपको इन सब इश्यूज को ध्यान में रखना ही होगा। तो इसी के साथ हम अपना जो प्लान्स एंड प्रायोरिटी का है वो चैप्टर खत्म करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक रहेगा स्टेट गवर्नमेंट पे बेस्ड,